दोस्तों स्टार्टिंग करता हूं तो आज मैं यहां से स्टार्टिंग करने वाला हूं। इस तरह की मैं आपको कार बाइक दिखाने वाला हूं बच्चों की। तो बताएं सर, आपके पास स्टार्टिंग प्राइस कहां से हो जाती है इन सब के अंदर? स्टार्टिंग प्राइस मेरे पास 3500 रुपए से गाड़ी स्टार्ट है। ऑडी मॉडल। ओके, ऑडी मॉडल मात्र 3500 रुपए के अंदर ये वैरायटी आपको यहाँ पे मिल जाती है। तो हम बात करते हैं, ये चार्जेबल होती हैं? हाँ जी सर। ओके, कितने देर चल जाती है इसकी चार्जर? 4 घंटे आपको चार्ज करनी है, 2 घंटे आपका बैकअप आएगा। ओके ओके। 2 बैटरी, 4 मोटर, एलईडी लाइट, पेन ड्राइव, बिल्कुल गेट ओपन, बिल्कुल गेट भी ओपन होने वाला है। बिल्कुल सारे म्यूजिक भी बजने वाले हैं इसके अंदर। जी पेन ड्राइव वगैरह सब लगेगा। ओके, पेन ड्राइव, मेमोरी कार्ड सारी लगा सकते हैं। इसमें सिंगल मोटर सिंगल बैटरी वाली ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है। हाँ जी, ट्रांसपोर्टेशन हो जाती है, लेकिन अगर आप पहले पैसे डालते हैं तो जी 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 सब कुछ हो जाता है। जी। तो मिनिमम कितने पीस लेने पड़ते हैं कम से कम जो ट्रांसपोर्ट हो जाएगा? सकते हैं सर, एक पीस भी ट्रांसपोर्ट हो जाएगा? जी, एक पीस। बिल्कुल दोस्तों, एक पीस भी आपको मिलने वाला है। और जैसे इस तरीके की ये बाइक होती है, जी जी, इस तरीके की बाइक भी आपको मिलेंगी दोस्तों, मात्र 2500 रुपए के अंदर। मात्र 2500 रुपए की रेंज के पुलिस अंदर। मॉडल बाइक है, पीछे बिल्कुल, लाइट वगैरह, हॉर्न वगैरह बिल्कुल। चलता है। बिल्कुल दोस्तों, देख सकते हैं इस तरीके आपको वैरायटी यहाँ पे मिल जाती हैं सारी, बिल्कुल म्यूजिक मॉडल है। जी जी। तो ये बताएं, आपकी कैसे क्या खुद की मैन्युफैक्चरिंग है इन सारी आइटम? नहीं सर, ये चाइना से इम्पोर्ट होता है। ओके। उसके बाद ये पूरे होल ओवर इंडिया में हम लोग सप्लाई देते हैं। ओके, यानी आप भी आप अपने घर के आसपास जितने भी शॉप वगैरह जी देखते जी, हैं, सारा माल यहीं से ही जाता है। हम लोग इम्पोर्ट करते हैं, फिर इम्पोर्ट करने के बाद बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों देखते हैं, चाइना से डायरेक्ट इंपोर्ट करते हैं। बिल्कुल दोस्तों, इस तरह की मिनी स्कूटर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इसका क्या प्राइस है आपके पास? इसका प्राइस है 3800। ओके, 3800 के हमारे अंदर। पास ओके, इंडियन में एक और वैरायटी मिल जाएगी। बिल्कुल। ये है मिनी के अंदर दोस्तों एक वैरायटी आपको ये भी मिल जाएगी यहाँ पे। इंडियन इसके अंदर। बिल्कुल मिनी इसके। इसका क्या प्राइस होगा आपके पास? इसका प्राइस है हमारे पास 3000 रुपए, मात्र 3000 रुपए की रेंज के अंदर। बहुत बड़ी। बिल्कुल दोस्तों, देखते हैं, बिल्कुल लाइट है, देख सकते हैं, काफी अच्छी बॉडी है। और तो सर पेन इसकी ड्राइव प्लास्टिक में कैसी होती है? मतलब पक्की प्लास्टिक होती है, टूटने उठने वाली नहीं होती? 40 केजी तक बच्चा वो भी चला सकता है। बिल्कुल इस तरीके चला सकता है। और बाकी मैं हैवी मॉडल ये देख रहा हूँ, ये और हेवी मॉडल है। फिर जी। इसके अंदर R1 मॉडल, ये जी, जी। बहुत सारे मॉडल काफी अलग अलग मॉडल मिलने वाले हैं ये इसके। BMW मॉडल है। जी जी, BMW मॉडल मिल जाएंगे आपको। हाँ जी। इसका क्या प्राइस होगा? व्हील के अंदर लाइट वगैरह सब जी कुछ जी, चलती है। ये इसमें लाइट जलती है। हाँ जी। ओके, ये मात्र 5500 रुपए में आपको मिल जाएगा। 5500 रुपए में दोस्तों देखते हैं ये वैरायटी आपको मिल जाती है। एक ही आपको यहाँ पे ये वैरायटी मिलने वाली ये है। भी 5500 रुपए। 5500। और भी बहुत सारे हमारे पास वैरायटीज आती बिल्कुल, रहती है। बिल्कुल। बहुत सारे नए नए मॉडल्स आते रहते हैं। जी, कुछ जी। BMW के, जी जी, कुछ R1, कुछ यामाहा के मॉडल, जी, कुछ जी। रेंजर्स के, अलग अलग मॉडल की अलग अलग बाइक स्कूटीज आती है। जी जी। अगर कोई आपसे व्हाट्सएप पे सैंपल मांगता है, सेंड कर देंगे हमारे हम व्यूअर्स को? सेंड कर देते हैं। जी, जी। लेकिन अब सिर्फ विलिंग ग्राहक जिनको चाहिए बिल्कुल, वो बिल्कुल। मांगे, क्योंकि वही हम contact बहुत करें। इंडिया से जी, जी। contact आते हैं। सिर्फ जिनको चाहिए वही हमारे को कॉन्टेक्ट। बिल्कुल बिल्कुल दोस्तों, पूछताछ वाले नहीं चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। शॉप पे विजिट करें दोस्तों, एक पीस भी आप इजीली यहाँ से ले जा सकते हैं। इसका क्या प्राइस होगा आपके पास? ये सर 5000 रुपए। ओके, मात्र 5000 रुपए में दोस्तों यही चीज। अगर यही हम अपनी मार्केट से खरीदेंगे, रिटेल मार्केट से, वहाँ कितने का मिलेगा? 15,000 रुपए की आती है सर। और ओके। इसी के अंदर मॉडल वेरिएंट अलग अलग होते हैं। जी, जी। एक 6000 का है, एक 7000 रुपए का है। ओके, अब ओके। जैसे एक R1 मॉडल है, वो 15,000 रुपए का मिनिमम मिलता है। ट्रांसपोर्टेशन अलग होती है। जी, जी। लेकिन हम लोग वो 6000 रुपए में कस्टमर को दे देते हैं। बिल्कुल, यानी जैसे प्राइस बढ़ती रहेगी, क्वालिटी और अच्छी होती और रहेगी। वो सब बढ़ता रहे। बिल्कुल बिल्कुल। और ये मैं कार्स देख पा रहा हूँ इस तरह की। जीप मॉडल होता है सर। जी जी, जीप मॉडल होता है इस तरह की। लाइटिंग सिस्टम देखो, देख सकते हैं। जीप मॉडल 7000 रुपए से स्टार्ट हो जाता है। ओके, और इसका लास्ट रेट 18,000, 20,000 तक, 25,000 तक भी जाता है। ओके, 18,000 बड़े मॉडल उसके हिसाब से बड़े बड़े होते हैं। जिसमें कईयों में एक बच्चा बैठता है, कईयों में 2 बच्चे बैठते हैं। अभी मेरे पास शॉप पे सारे लगे नहीं हुए, लेकिन बॉक्स के अंदर है। बिल्कुल। बड़े बड़े बॉक्स सारी वैरायटी है दोस्तों यहाँ पे। और ये रेड वाले में देख पा रहा हूँ, इसके बारे में बताएं इसकी। ये पोर्स कंपनी की गाड़ी है सर। ओके, पोर्स कंपनी की है। इसका रेट है 5500 रुपए। ये 5500 रुपए की। आयरन फिटिंग में होती बिल्कुल, है। आयरन फिटिंग सब के अंदर। शॉकर वॉकर बिल्कुल। एवरीथिंग, हर चीज होती है। सारी variety। 4 मोटर होती हैं। ओके, 4 मोटर्स होती हैं इसके अंदर। बिल्कुल, एक ये आपको काफी दोस्तों काफी वैरायटी यहाँ पे, ऊपर भी आपको ये सारी वैरायटी यहाँ पे मिलने वाली है, देख सकते के हैं। अंदर हम आपको ये साइकिल अवेलेबल करा देते हैं। ओके, ओके। जिसके अंदर आप जितना मर्जी भारी बच्चा भी बैठे तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है सीट सर। की बिल्कुल। एडजस्टमेंट होती है, बच्चे के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बिल्कुल, आप छोटी करनी है छोटी कर लीजिए, बड़ा है क्वालिटी देख सकते हैं दोस्तों, क्वालिटी आपको बहुत काफी अच्छी यहाँ पे मिलेंगी। काफी वैरायटी है दोस्तों यहाँ पे, इतने कुछ नहीं होने वाला है। इस तरह की रेंज मिलेंगी, इस तरह की लेना चाहते हैं, काफी अलग अलग रेंज, अलग अलग प्राइस के अंदर आपको वैरायटी यहाँ पे मिल ये जाएगी। भी ले लो। इस तरह की वैरायटी मिलेगी दोस्तों, काफी अलग अलग वैरायटी यहाँ है। और अगर मैं आपको दिखाऊँ ना, इस तरह की भी वैरायटी है। क्या चीज आइटम? ये भी सर मैजिक कार मॉडल होता है। ओके, मैजिक कार मॉडल है ये भी आपके पास। ये हम आपको 1200 रुपए के अंदर अवेलेबल। सिर्फ 1200 रुपए में दोस्तों देख सकते हैं, मैजिक कार मॉडल आपको यहाँ पे मिलने वाला है। सस्ती से लेके दोस्तों हाई रेंज आपको सारी वैरायटी यहाँ पे मिलने वाली है।
सबसे अच्छी बात है दोस्तों इस शॉप की आपको यहाँ पे एक पीस भी अवेलेबल होने वाला है। ये पांडा कंपनी का मॉडल, जी। ये मात्र 800 रुपए के अंदर हमें 800 रुपए की रेंज के अंदर इसके अंदर लाइट, हॉर्न, म्यूजिक सब कुछ चलता है बिल्कुल। और इसके अंदर भी सब कुछ चलता है। ये थोड़ा बड़ा वेरिएंट है इसलिए ये 1200 का है बिल्कुल। और ये 800 रुपए का है। तो 800, 850, 900, 1000 इसमें बहुत सारे मॉडल मिल जाएंगे। बिल्कुल। वीडियो के अंदर दोस्तों क्वालिटी तो आपको पता नहीं चलता, एक बार शॉप पे विजिट करें, सारी क्वालिटी आपको मिल जाएगी। और मैं सर इस तरीके में बाइसाइकिल देख पा रहा हूँ, इसके क्या रेंज है आपके पास? ये सर 800 रुपए से शुरू हो जाती है, 400 रुपए का भी आता है सर। सूट 400 रुपए से स्टार्टिंग हो जाती है इसके अंदर। एक दोस्तों ये बाइक आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, इसका क्या प्राइस है? BMW का मॉडल है सर। ओके, इसके BMW अंदर 3 व्हील होते हैं, जितना मर्जी हैवी बच्चा, जी जी, 5 साल तक, 4 साल, इतना बड़ा तक बच्चा आराम से इसको चला सकता है। सर ये बाइक सिर्फ 2300 रुपए के अंदर हम अवेलेबल करा देते हैं। 2300 रुपए की रेंज के अंदर। चार्जिंग सिस्टम है इसमें भी? सर मेटल हैंडल होता है, चार्जिंग सिस्टम है। बिल्कुल। इसको चार्ज करना है और सब कुछ, म्यूजिक वगैरह सब कुछ सारी वैरायटी है इसके अंदर। हाँ जी। यानी कम प्राइस में बम धमाका आइटम है ये सर। ऐसे आगे पीछे म्यूजिक और BMW का मॉडल है सर ये। बिल्कुल बिल्कुल। ये हम मात्र 2300 रुपए के अंदर 2300 रुपए के अंदर अवेलेबल करवा रहे हैं आप। हाँ जी सर। जी, ये क्या आइटम है देख रहा हूँ मैं, क्या आइटम है? प्रैम बोलते हैं सर इसको। ये स्टॉलर भी बन जाती है, प्रैम भी बन जाता है। मात्र 1300 रुपए के अंदर हम ये अवेलेबल करा देते हैं। ओके, 1300 रुपए की रेंज के इसके अंदर। अंदर बच्चे को सुला भी सकते हैं, बिठा भी सकते हैं। बिल्कुल, सब कुछ इजीली कैरी कर सकते हैं। बाहर जा रहे हैं, 1300 रुपए के अंदर ये अवेलेबल करा देते हैं। बिल्कुल, ये सारी आइटम मात्र 1300 रुपए में दोस्तों ये मिल जाएंगी। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, एक बार शॉप पे आए, विजिट करें, देखें। अगर हम बात करते हैं आपके शॉप पे कोई आना चाहता है तो किस तरह से आ सकता है? मेरी रास्ता शॉप बता सदर दीजिए। बाजार में है, तो आप न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन है जी जी, आप वहाँ से पहाड़गंज की तरफ से 10 रुपए का रिक्शा करेंगे, वो सीधा आपको यहाँ पे सदर बाजार बाहर हमारी शॉप के बाहर ही छोड़ेंगे। जी जी, कुतुब बिल्कुल। रोड चौक बोलते हैं इसको। कुतुब रोड चौक पे मेरी शॉप है, शॉप नंबर 46। ओके ओके, किस नाम से? ये है बत्रा सेल्स कॉर्पोरेशन के नाम से सर। बिल्कुल बिल्कुल। कार्ड दिखा दे सर अपने शॉप का आप। हाँ। ये होने वाला है शॉप का कार्ड, नाम, नंबर, एड्रेस सब कुछ इसके अंदर आपको मिलने वाला है। किस किस चीजों में डील करते हैं सब कुछ दे रखा है। एक पीस भी लेना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको एक पीस भी मिलेगा। घर बैठे मंगाना चाहते हैं घर बैठे भी आपको मिल जाएगा। शॉप के लिए मंगाना चाहते हैं, न्यू बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, आप हमसे बात कर सकते हैं। जी जी। लेकिन आपको जो भी आपको सामान चाहिए जहाँ भी अवेलेबल करवाना हम करवा के देंगे। ट्रांसपोर्टेशन यहीं पे ही होती है। जी जी। तो उसके बाद लेकिन हमारी ये शर्त रहती है कि आप हमारे को पैसे पहले डालें, जी जी। तो हम आपको ये सामान पहले भेजते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, बस ये हमारा ये शर्त रहती है। लेकिन हम सब कुछ सामान जाता है, सब कुछ होता है। ये विद बिल विद GST सारा काम होता है। जी जी, सब सारा ओरिजिनल है। बिल्कुल पक्के के अंदर होता है पक्के के सर। अंदर होता है। पक्के के अंदर आप हमारे को पैसे डालेंगे, जी। पक्के के अंदर हम आपको सामान भेजेंगे। बिल्कुल दोस्तों, कोई फ्रॉडबाजी नहीं होने वाली यहाँ पे। बिल्कुल सदर में हमारी शॉप ये 50 साल पुरानी शॉप है। जी। यहाँ पे फ्रॉडबाजी नहीं, फ्रॉड बैठते भी हैं सर, लेकिन वी आर नॉट फ्रॉड। बिल्कुल बहुत पुराने बैठे। क्योंकि दोस्तों करंट अकाउंट में पैसे डालेंगे, फ्रॉड होने का कोई सवाल ही नहीं उठता। बिल्कुल इस तरह की वैरायटी आपको यहाँ पे सारी मिलने वाली है। अगर मैं ओवरव्यू दूँ तो इस तरह की काफ़ी अलग अलग रेंज, अलग अलग वैरायटी है। बाकी इनके व्हाट्सअप पे भी डील कर सकते हैं दोस्तों। व्हाट्सअप पे आपको सारे सैंपल यहाँ पे अवेलेबल होने वाले हैं। तो एक मॉडल आप ये देख सकते हैं, इस तरीके का मॉडल। तो क्या मॉडल है सर ये बताएंगे हमें? R15। ओके, R15 मॉडल हमें मिल जाता है। बताएं सर इसके स्पेसिफिकेशन। सर ये 12 वोल्ट बैटरी के अंदर, डबल मोटर, डबल बैटरी के अंदर, हैवी बैटरी में 12 वोल्ट में आती है सर ये जी जी बाइक। और इसमें हाथ में रेस और पैर में ब्रेक होती है सर बच्चे जी की। जी जी सर इसके अंदर म्यूजिक कंट्रोल वगैरह सब कुछ होता है जी। और अलग अलग स्टोरीज होती हैं बच्चे की। और व्हील्स के अंदर लाइट भी चलती है इसके। बिल्कुल दोस्तों, ये लाइट भी जलने वाली है आपको। इसको बोलते हैं R15 मॉडल। R15 मॉडल मिलने वाला। R15 मॉडल बोलते हैं सर इसको। जी जी। और इसकी सर रेंज 6500 रुपए की। 6500 रुपए मात्र। अगर इसी के अंदर आप विदाउट मेटालिक कलर में लेना चाहेंगे तो वो बाइक 6000 रुपए की आपको 6000 मिलेगी। दोस्तों जो ये 6500 रुपए का आपको मिल रहा है ना ये वैरायटी, आप जब यहाँ विजिट करेंगे हमारी शॉप को, हमारी दोस्तों वीडियो का आप नाम लेके मैं आमिर ब्लॉग्स टीवी को देख के आया हूँ यहाँ पे, जब आपको दोस्तों ये रेट यहाँ पे अवेलेबल होने वाला है, ये देख सकते हैं। बिल्कुल हैवी चीज़ आपको मिल रही है, बड़े से बड़े आदमी बैठे हैं, कुछ नहीं होने वाला है। इसे इस तरह की वैरायटी है, बिल्कुल हैवी बिल क्वालिटी के अंदर इस तरह की वैरायटी मिलेगी। काफ़ी अलग अलग कलर भी इसके अंदर अवेलेबल हो जाते होंगे आपके पास। रेड कलर भी अलग कलर इसके अंदर बहुत सारी वैरायटी में सर, रेड मिलेगा, व्हाइट मिलेगा, ब्लू मिलेगा, जी जी, चेरी कलर मिलेगा, काफी अलग अलग वैरायटी मिल जाएंगी आपके बहुत पास। सारे येलो कलर, गोल्डन कलर, बहुत सारे अलग अलग कलर हैं। बिल्कुल। तो अपना सर एक बार अपना नंबर बता दीजिए हमारे व्यूअर्स को। मेरा नंबर है 8178 जी जी 943548। बिल्कुल बिल्कुल। ट्रांसपोर्टेशन ऑल ओवर इंडिया अवेलेबल है, एक पीस भी कोई मंगा सकता है। एक पीस भी कोई भी मंगा सकता है, लेकिन मैंने